अस्सलामुअलैकुम माय फैमिली, मैं हूं नूर और आप देख रहे हैं डिगन फूड लवर्स। अल्लाह बरकत दे आपके रिस्क में। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मेरे पास दोस्तों सर्दियों के लिए स्पेशल सी रेसिपी लेकर हाजिर हो गई हूँ। जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा गला ख़राब हो, दर्द हो, गले में खांसी हो और जो है ना सर्दी भी हो, और इसके लिए ये जो रेमेडी और ये रेसिपी जो है ना बेस्ट है। ये बच्चों बड़ों सबके लिए बेस्ट है। तो जी सबसे पहले बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जी मैंने गुड़ लिया और साथ ही लिया है जी मैंने अदरक। गुड़ और अदरक जो है ना दोनों की क्वांटिटी जो है सेम रखेंगे। आप जो है क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर जी साथ ही खूबसूरत सा पैन ले लेंगे और उसमें डाल देंगे जी गुड़ जो हमने जो है ना लिया था, और उसको अच्छी तरह से ना मेल्ट कर लेंगे। गुड़ वैसे भी सर्दी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए ना ये ज़्यादा इस सर्दियों में इस्तेमाल होता है हर चीज़ में। और जो है ना साथ ही इसको अच्छी तरह से मेल्ट करने के बाद जो हमने ना अदरक लिया था उसको अच्छी तरह से ना कोट लिया था, अच्छी तरह से दरदरा कर लिया था। दरदरा करने के बाद इसको इसमें ऐड कर देंगे। जो है ना हमारा गुड़ वाला जो होता है मिक्सचर, उसमें इसको ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। और गुड़ तो वैसे भी सर्दी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और खांसी के लिए भी अच्छा होता है। और साथ ही यहाँ पर जी जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगी जी हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून इसमें काली मिर्च का पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगा जी काला नमक। इन तमाम चीज़ों को इसमें ऐड करके ना चम्मच की मदद से इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। ये बच्चे बड़े सभी खा सकते हैं इसको। यहाँ पर जिसका टेस्ट कर लेंगे, इसको पानी में डालकर अच्छी तरह से इसको देख लेंगे कि ये अच्छी तरह से सख्त हो गया है। तो यहाँ पर जी ये सख्त हो गया था और इसको फिर से जो हमने निकाला था वो इसको ऐड कर में और अच्छी तरह इसको मिक्स करते जाएंगे। साथ ही यहाँ पर जी मैंने जो है ना एक बटर पेपर लिया था और इसके ऊपर जो है ना थोड़ा थोड़ा जो है ना मिक्सचर वो इसके ऊपर रखते जाएंगे। और इसके बाद में ना अच्छी तरह से जो गोलियाँ होती हैं वो शेप बना लेंगे। अगर ये हाथ के साथ चिपके ना थोड़ा सा पानी इस पे लगा लीजिएगा, ताकि जो है ना ये अच्छी तरह से आसानी से गोलियां जो है ना हमारी बन जाए। और ये देखें साथ कितनी अच्छी सी प्यारी सी गोलियां बनकर तैयार हो चुकी हैं। और यहाँ पर साथ ही मैंने जो है ना शुगर पाउडर लिया था और इसको इसमें डिप कर दिया था, ताकि जो बच्चे होते हैं वो भी आसानी से खा सके। साथ ही इनको ना स्टोर कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती चलूंगी। और यहाँ पर देखें तमाम जो गोलियां हैं वो मैंने अच्छी तरह से ना इनको जो है ना शुगर पाउडर जो है ना वो मैंने लगा दी थी, ताकि आप इसमें चिपके भी ना और जो है ना क्रंची सी रहे। यहाँ पर जी मैंने एक खूबसूरत सा जार लिया था और जो ये जो है ना खुश्क होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए। और इसमें जो तमाम गोलियां वो हमने जो कैंडी बनाई थी वो इसमें ऐड कर दें। और आराम से 2-3 हफ्ते तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि आपकी जो अगर गला दर्द है, खांसी वगैरह है, आपकी तमाम जो बीमारियां वो ख़त्म हो जाएंगी। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक दफ़ा ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।